हेलो गाइस, अरुण टेक्निकल इन एंड यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, अब पूरा मौसम जो है चेंज हो चुका है और गर्मियाँ पड़ना स्टार्ट हो चुकी हैं। इसीलिए आज की इस वीडियो पर मैं एक टेबल फैन बनाकर दिखाने वाला हूँ। ये अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। और चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।